પુનરાવર્તન ત્રણ દ્વિતીય સત્ર હવે આની અંદર પુનરાવર્તન ની અંદર આપણે રિવિઝન કરીશું અર્થાત આમનું પુનરાવર્તન કરીશું તો પુનરાવર્તન ની અંદર આપણે કુલ આ જે છે પૈસા શોર શીખો સચ્ચા બાલક દુમધુમા ગાંવ કે બચ્ચે આ બધાની અંદર થી જે જે મહત્વના પ્રશ્ન છે તેના વિશે આજે જોઈશું જો વિદ્યાર્થી મિત્રો તમે જો આ ઉપરના વીડિયોને ન જોયા હોય તો પહેલા આ વીડિયો જોઈ લેજો કારણ કે તે તમને છે ખૂબ જ મદદરૂપ થશે તમારું પુનરાવર્તન કાર્ય પૂરું કરવા માટે આ બધા જે વીડિયો છે તેની લિંક તમે અહીંયા પણ જોઈ શકો છો અને તમને ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં પણ આની લિંક મળી જશે તો ચાલો હવે આપણે જોઈએ પુનરાવર્તન 3 નીચે دیے گئے ચિત્ર કે આધાર પર પાંચ વાક્ય લખી સૌથી પહેલા તો हमें इस चित्र को જો વિદ્યાર્થી મિત્રો જારે પણ કોઈ ચિત્ર તમને આપવામાં આવે અને તેના ઉપર તમારે પાંચ વાક્ય લખવાના થતા હોય છે ત્યારે તો તમારે પહેલા તો ધ્યાનથી ચિત્રને તમારે જોવાનું છે કે આમાં શું શું વસ્તુઓ આપેલી છે કઈ કઈ જગ્યાએ શું લખવામાં આવેલ છે જેથી કરીને આપણે લખતી વખતે વિચારો યોગ્ય આવે હવે તમે જુઓ અહીંયા એક બાળક છે જે જાળ નીચે બેઠેલો છે તેના હાથમાં બોલ છે તેનાહેરા પરથી દેખાય છે કે તે ખુશ છે અહીંયા આસપાસ નાના ફૂલના છોડ આવેલા છે આગળ તમે જોવા જાવ તો અહીંયા થોડા ઘણા દૂર જે છે તે મકાન પણ આવેલા છે હવે આપણે આને હિન્દીમાં લખીશું ચિત્રમાં એક પેડ હે દેખો યે પેડ હે એક પેડ કે નીચે તન કે પાસ એક લડકા બેઠા હે તન એટલે શું તને તન એટલે શું ખબર છે જે આપણે થર્ડ જે હોય છે ને તેને તના કહેવામાં આવે છે હિન્દીની અંદર તેને તના કહેવામાં આવે છે પેડ કે નીચે તન કે પાસ એક લડકા બેઠા હે તો યે તને કે પાસ યે એક લડકા બેઠા હે લડકે કે હાથ મે ગંદ હે गेंद अर्थात बॉल लड़के के हाथ में क्या है एक गेंद है लड़का खुश है हम देख सकते हैं लड़के के चेहरे पर कि वो खुश है वह दूसरे लड़कों को खेलने के लिए बुला रहा है हम देख सकते हैं उसका मुंह यहाँ पर खुला हुआ है अगर उसका मुंह खुला है तो हम ये कह सकते हैं कि वह खेलने के लिए दूसरे लड़कों को बुला रहा है पेड़ के नजदीक फूलों के पौधे है देखो ये पेड़ है और उसके आसपास देखो हम लोग देख रहे फूल के जो फूलों के पौधे हमको दिखाई दे रहे है वह एक खुला मैदान भी है वहां यहाँ पर शु ना किए वहां एक खुला मैदान भी है तो अपने आने अः लखी खुला मैदान भी है चलो अह एक कानो बना दे चंद्रबिंदी बना दईसू वहां एक खुला मैदान भी है दूर दूर थोड़े मकान भी दिखाई दे रहे है. देखो ये दूर दूर थोड़े मकान भी हमें दिखाई दे रहे हैं तो इस तरह से हम पांच वाक्य लिख सकते हैं आप इसको चाहे तो अपनी मौलिकता का प्रदर्शन करते हुए आप खुद भी इसको अपने शब्दों का उपयोग करके लिख सकते हैं अब तो आगे देखते हैं। सीखो कविता का स स्वर गान कीजिए चलो हमने जब कविता सीखी थी तब तो इसका स स्वर गान किया ही था अब भी हमें करना है तो चलो सभी विद्यार्थी जो है मेरे साथ कविता को देखकर गाएंगे ठीक है ना चलो अभी हम कविता शुरू करते हैं चलो सभी लोग तैयार हो जाओ रेडी वन टू थ्री स्टार्टो से मित हंसना सीखो सीखोर से रित गाना गलू की झुकी डालियों से नित सीखो शीश झुकाना सीख हवा के झोंकों से लो कोमल भाव बहाना दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना लत सीखो सबको गले लगाना दीपक से सीखो जितना हो सके अंधेरा हरना पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना जलधारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना और धुए से सीखो हर दम ऊंचे ही पर चढ़ना મે پڑھના ઓર તુયે શીખ હોય દમૂચે હી પર ચરના ચાલો હવે તો આપણે આગળ જોઈશું કવિતાનો આપણે આનંદ લીધો ચાલો 3 નીચે دیے گئے શબ્દો મેસે સંજ્ઞા વિશેષણ ઓર ક્રિયાપદ રીતે તારવીને લખવાના છે સંજ્ઞાનો અર્થ થાય છે નામ જો આપણને ખબર હશે સંજ્ઞાનો અર્થ શું થાય છે નામ થાય છે તો ચાલો નામમાં શું છે તો કે સૌથી પ્રથમ તો નર્મદા નર્મદા એક નામ છે उसके बाद हिमालय हिमालय एक पर्वत का नाम है तो हम लिखेंगे हिमालय फिर तो चलना तो हो गई क्रिया हो जाती है तो यहाँ वो नहीं लिखेंगे छोटा विशेषण हो गया खेलना भी जो है क्रिया हो जाती है अब यहाँ देखे तो गंगा जो है वो नाम है तो अभी तक हमने ये तीन शब्दों का संज्ञा की तालिका में लिख दिया अर्थात नाम जो है उसको यहाँ पर लिख दिया अब विशेषण देखते विशेषण अर्थात किसी भी चीज की जो विशेषता दिखाता है उसको हम विशेषण कहते है तो सबसे पहले हम लिखेंगे छोटा मतलब हम किसी को कहते हैं कि ये बड़ा छोटा है ये इसकी जो है कह सकते हैं कि ये छोटा बच्चा है तो ये क्या हो जाता है विशेषण ये छोटा बछड़ा है तो ये सब विशेषण हो जाते हैं मतलब बछड़ा कैसा है तो छोटा है फिर है सफेद ये सफेद हाथी है या सफेद बाघ है तो ये सब जो है विशेषता दिखा रहे हैं बाघ और हाथी की फिर हम देखते हैं थोड़ा यानी मात्रा भी जो दिखाती है किसी चीज की उसको भी हम विशेषण ही कहते हैं अब आगे देखेंगे क्रिया तो क्रिया में क्या आता है चलना खेलना, लिखना हम जो कुछ भी काम करते हैं उसको जो है हम क्रिया में लिखते हैं, उसको क्रिया कहा जाता है अब आगे देखेंगे अब हम देखते हैं इन सभी संज्ञाओं विशेषण और क्रियाओं का वाक्य में सबसे पहले नर्मदा गुजरात की बड़ी नदी है बिल्कुल सही कहा नर्मदा जो है वो भरूच शहर के पास से निकलती है और वो गुजरात की बड़ी नदियों में से एक है अब देखते हैं हिमालय भारत की उत्तर में है तो हम देख सकते हैं हमें पता है कि भारत की उत्तर दिशा में हिमालय स्थित है तीसरा देखते हैं गंगा नदी हिमालय से निकलती है हम सभी को पता है कि गंगा जो है जो कि उत्तर भारत के ज्यादातर राज्यों से गुजरती है वो हिमालय से निकलती हुई है अब हम देखते हैं चौथा तनुष छोटा लड़का है अब यहाँ लड़के की विशेषता बताई है छोटा शब्द से तो हम लोग जो है छोटा शब्द को विशेषण के तौर पर उपयोग करते हैं वह सफेद बगुला है मान लीजिए कि हम कहीं तालाब के किनार किनारे पर गांव में खड़े हैं और वहां हमें एक बगुला दिखाई देता है तो हम ये कहते हैं कि वह बगुला जो है सफेद रंग का है तो सफेद जो है वो बगुले की विशेषता बताता है अब देखते हैं इस गिलास में थोड़ा पानी है कितना पानी है थोड़ा तो हम ये कह सकते हैं कि ये भी विशेषता दिखा रहा है या विशेषण है अब आगे देखते हैं मेरे पापा बहुत तेज चलते हैं अब जो चलते हैं उसको क्रिया कहेंगे तेज जो है हम उसको विशेषण के तौर पर भी उपयोग कर सकते हैं कैसे चलते हैं तो तेज चलते हैं मतलब चलने वाले की विशेषता दिखा रहा है उसकी गति दिखा रहा है तो ये विशेषण हो जाएगा ये चलते हैं को हम कहेंगे कि ये जो है ये क्या होगा ये यहाँ पर जो है हम कह सकते हैं कि क्रिया है देवेंद्र फुटबॉल खेलता है अब हम यहाँ पर खेलता है शब्द वो क्रिया है कौन सी क्रिया हो रही है तो बोला फुटबॉल क्या खेलने की क्रिया हो रही है क्या खेला जा रहा है फुटबॉल तो फुटबॉल जो है वो संज्ञा है कौन खेल रहा है तो देवेंद्र खेल रहा है तो ये दोनों जो है संज्ञा हो जाते हैं और खेलता शब्द जो है उसको हम लोग क्रिया कहते हैं मनीषा अच्छा लिखती है अब यहाँ पर मनीषा की जो लिखावट है उसकी तारीफ हो रही है मनीषा कैसा लिखती है अच्छा लिखती है अच्छा जो है वो विशेषण हो जाता है लिखती जो है वो क्रियापद के तौर पर हम उसको उपयोग करते हैं और मनीषा जो है वो संज्ञा हम उसको कह सकते हैं अब आगे देखते हैं चार क निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कीजिए अब देखिए यहाँ पर ये चार मुहावरे दिए हैं अब हमें इसका अर्थ भी लिखना है और इसका वाक्य में प्रयोग भी करना है तो देखते हैं चलिए सबसे पहले शीश चुकाना का अर्थ होता है विनम्र होना अर्थात चलो अब इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे हमें बड़ों के आगे चुकाना चाहिए बड़ों का आदर करना चाहिए और हमें जो है उनकी सारी बातें जो है माननी चाहिए तो हमें बड़ों के आगे शीश चुकाना चाहिए देखिए विद्यार्थी जयपुर मुहावराओ ना अर्थ दे, दे ने वाक्य प्रयोग करवा तरह अह મુહાવરો કરવાનો હોય છે મુહાવરાનો અર્થ આપીને અને આ મુહાવરાને વાક્યમાં ઉપયોગ કરવાનો હોય છે ચલો ઊંચે ચડના ઉન્નતિ કરના ઊંચે ચડના કા અર્થ ક્યાં હોતા હૈ ઉન્નતિ કરના ચલોકા વાક્યમાં પ્રયોગ દેખેગી मेहनती बच्चे हमेशा ऊंचे ही चढ़ते रहते हैं अर्थात अगर आप मेहनत करोगे तो आप अच्छे अंक प्राप्त करोगे और आप जो है उन्नति करते रहोगे और प्रगति करते रहोगे अब देखते हैं तीसरा नेक रास्ते पर चलना अर्थात सही रास्ते पर चलना इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे सभी धर्म नेक रास्ते पर चलने का कहते हैं हाँ हम नहीं मानते वो बात अलग है लेकिन कोई भी धर्म जो है हमें गलत नहीं सिखाता है और सभी धर्म का जो है अंतिम संदेश तो यही रहता है कि नेक रास्ते पर हमें चलना चाहिए मुंह में पानी आना अर्थात खाने की इच्छा होना अगर हम कहीं शहर में गए हुए हैं और पानी पूरी देखते हैं या रसगुल्ले देखते हैं तो हमारे मुंह में पानी आता है अर्थात खाने की इच्छा होती है तो यहां पर हम लिखेंगे अंगूर देखकर यहां जो है देख क नहीं आएगा देख ख लिखेंगे हम ये गलत लिखा है तो इसको थोड़ा सुधार देंगे हम अभी चलो अंगूर यहां जो है क नहीं आएगा यहाँ उसकी जगह हम लिखेंगे ये हो गया ख अंगूर देखकर लोमड़ी के मुंह में पानी आया मतलब अंगूर जब लोमड़ी ने देखा तो उसको खाने की इच्छा हो गई तो हम उसको कहेंगे कि अंगूर देखकर लोमड़ी के मुंह में पानी आया अब आगे देखते हैं ख एक छोटी कहानी बनाइए जिसमें इन चारों मुहावरों का प्रयोग हो अब देखो ये जो चार मुहावरे हमने देखे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी का उपयोग करके हमें एक कहानी बनानी है अब देखो मुहावरे का उपयोग करने का अर्थ होता है आप इन चीजों को उपयोग करेंगे हमें उनके अर्थ को उपयोग नहीं करना है ये मुहावरे है तो मुहावरे का उपयोग करना है चलो लिखते हैं हम कहानी तनुष होनार लड़का है वह बड़ों के आगे हमेशा शीश झुकाता है देखो ये पहला हो गया वह बड़ा मेहनती है इसी के कारण वह दिन ब दिन ऊंचे चढ़ता ही रहता है अर्थात प्रगति करता है उन्नति करता है अब हम आगे देखते हैं कहानी को वह कभी किसी की बातों में न आकर नेक रास्ते पर ही चलता है अर्थात वो किसी की बातों में नहीं आता है उसको पता है हमें नेक रास्ते पर ही चलना चाहिए एक दिन अपनी बुआ पूनम के हाथ में आम देखकर उसके मुंह में पानी आया अब देखो मुंह में पानी आया अर्थात क्या होता है उसने उसकी जो बुआ थी बुआ मतलब जिसको हम कहते हैं फैबा कहते हैं उनका नाम पूनम है और उनके हाथ में जब उन्होंने आम देखा तो उसको को भी खाने का मन कर गया तो मुंह में पानी आया वह आम खाने की जिद करने लगा इस तरह से हम इसको कहानी को खत्म करेंगे चार मुहावरे हमने लिख लिए अब आगे देखते हैं निम्नलिखित वाक्यों का गुजराती में अनुवाद कीजिए अब देखिए यहाँ पर कुछ वाक्य लिखे हैं हमें उसका अनुवाद गुजराती में करना है ठीक काफिला बगदाद की ओर जा रहा था अर्थात काफलो बगदाद तरफ जाई रहियो है तो जो आ आ शब्द लिखवा में रहियो है ना ये शब्द लिखवा में विद्यार्थी बोल करते हैं कैसे लिख सके यहां आम लिखवा नो પછી

है तो हम यहां लिखेंगे कारेलु कड़वु हॉ दीपक रो रोशनी देता है अर्थात दीपक जैसे दीवो जैसे प्रकाश आपे छे गंदगी बहुत से रोगों की जड़ है हम सब जानते हैं कि गंदगी होती है वहां पर रोग ज्यादा होते हैं तो उसका गुजराती होगा गंदगी किटलाई रोगों नु मूड छे लौकी और गाजर का हलवा बनता है अर्थात दूधी और गाजर नो हलवो नहीं आवे आया हलवो बने हम आगे जुए सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान रिक्त स्थान नो अर्थ छे खाली जगह रिक्त स्थान एट खाली जग्या रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए अब देखो यहाँ पर हमने दो ऑप्शन भी दिए उन दोनों में से हमें किसी एक को पसंद करना है रिक्त स्थान क्रिकेट खेलता है अर्थात रिक्त स्थान में हम क्या लिखेंगे हम लिखेंगे हम लिखेंगे हम जो है वो बहुवचन है लेकिन मैं जो है वो क्या होता है एक वचन है तो यहाँ क्या लिखा है हम क्रिकेट खेलता हूं थोड़ी आएगा मैं क्रिकेट खेलता हूं क्योंकि एक वचन का हम प्रयोग करेंगे यह किताब हिरेन की है देखो ये वाला की जो है हम बहुत जगह यूज करते जैसे कि अगर किसी चीज का हमें कारण देना है तो ऐसे यूज करेंगे क्यों की तब इसका उपयोग करते हैं ठीक है ना लेकिन जब अलग से किसी की बात की जा रही है यहाँ पर यह किताब की बात की जा रही है और किसकी है वो बताना है तो हम यहाँ पर लिखेंगे बड़ी ई यानी बड़ी ई अटले आज मोटी ई तो बड़ी ई तो क और अगर बड़ी ई को साथ करते हैं हम तो क्या होता है हमारा उत्तर हमारा उत्तर होता है की, अर्थात दीर्घ जिन्हें आपने कही गुजराती में आने हिंदी में कहवाई बड़ी की मात्रा अब देखते हैं तीसरा यह लड़के है ये लड़के है अर्थात ये ये जो है यह जो है वो एक वचन हो जाता है ये जो है वो बहुवचन हो जाता है तो हम लिखेंगे ये लड़के है पानी में मगर है अब मैं तो ये वाला हो गया पानी में हम लोग ये वाला यूज करेंगे ठीक है ना पानी में मगर है अब ये वाला जो मैं होता है ना वो कोई व्यक्ति जब कुछ बोलता है कि मैं वहां जा रहा हूं मैं वहां से आ रहा हूं मतलब किसी व्यक्ति के साथ जब हम उपयोग करते तब ये वाला दो मात्रा वाला मैं यूज करते है ये आम के पेड़ है इनमें बहुत आम है इन पर बहुत आम है तो अगर देखा जाए तो इनमें थोड़ी कहेंगे इनके ऊपर होता है ना आम जो है वो जो पेड़ के ऊपर होते हैं तो यहां पर लिखेंगे इन पर बहुत आम यहां पर जगह नहीं होगी जगह आप भर दीजिएगा दोनों शब्द को पांच पांच लिखिएगा वह हाथी है इसका रंग काला है या उसका रंग काला है देखो वह मतलब कहा है वो हमसे थोड़ा दूर खड़ा है है ना यह का मतलब पास होता है वह का मतलब क्या होता है दूर होता है तो वह हाथी है यानी दूर खड़ा है उसका रंग काला है इस तरह से हम इसको लिखेंगे अब आगे देखते हैं सात नीचे दिए गए संकेतों को पहचान कर हिंदी में नाम લીખીએ અહિયાં પણ અહીંયા જો થોભો લખેલું છે સ્ટોપ અર્થાત ઊભા રહેવાનું કહે છે જો આવો સંકેત તમે જો સ્ટોપ લખેલું થોભું લખેલું તો આપણે ત્યાં ઉભું રહેવું જોઈએ તો ઠેરીએ એનું હિન્દી શું લખીશું આપણે ઠહેરીએ હવે પ્રવેશ બંધ અથવા તો નો એન્ટ્રી મતલબ આ હવે તમે જઈ શકો નહીં લખેલું હોય ત્યારે આપણે શું લખીશું પ્રવેશ બંધ હિન્દીમાં એને શું લખાશે પ્રવેશ બંધ તો આને આવી રીતે લખવાના થાય છે હવે જોઈએ એક માર્ગીય સંકેત અર્થાત એક માર્ગીય સંકેતનો અર્થ શું થાય છે આપણને બધાને ખબર છે કે એક માર્ગીય એટલે એ રસ્તો જે છે તે ખાલી વનવે છે વન વે નો અર્થ છે કે તમે એક જ બાજુ ત્યાં જઈ શકો છો પાછા આવી શકો નહીં જો આ બાજુ જઈ શકો છો ત્યાંથી કોઈ આવી શકે નહીં તો તેને કઈ રીતે લખીશું આપણે એક માર્ગીય આવું જ લખવાનું હશે પછી સાંકડો પુલ જો આવી રીતે નિશાની આપેલી હોય ને તો અહીંયાથી તમે આવતા હોય અહીંથી આમ જતા હોય તો આ પુલ કેવો છે સાંકડો પુલ છે તેવું દર્શાવે છે તો આપણે શું કરવાનું છે થોડું સાવચેતી વાહન ચલાવવું જોઈએ એને ઇંગ્લિશમાં કહેવાય છે નેરો બ્રિજ આ ઈ નહીં આવે નેરો બ્રિજ લખીશું અહીંયા લખીશું શંકરા પુલ જે આ ને આપણે શું કહીએ છીએ પુલ હવે આગળ જોઈએ આપણે બીજું જોઈએ હવે આગળ પહોળો રસ્તો છે જુઓ હવે તમે અહીંથી આગળ જઈ રહ્યા હોય તો રસ્તો આવી રીતે ખુલી જાય છે તો અહીંયા આપણને ખબર પડે છે આગળ રસ્તો કેવો છે તો કે પહોળો રસ્તો છે રોડ વાઇડન્સ અહેડ મતલબ આગળ જે છે તે રસ્તો પહોળો થાય છે તો આપણે શું કરવાનું છે આરામથી આપણે vehicle ચલાવી શકીએ તેના માટે આ વસ્તુ છે તો એનું ધ્યાન રાખવાનું થાય તો ચલો હવે જોઈએ આપણે આગે પહોળા રસ્તા છે સાયકલ માટે પ્રતિબંધ સાયકલ પ્રોહિબિટેડ અર્થાત આ વિસ્તારમાં તમે સાયકલ લઈને જઈ શકો એવું કહેવામાં આવેલ છે તો અભ્યારિકે સાયકલ પ્રવેશ બંધ સાયકલ સાયકલ નું સાયકલ લખીશું આપણે સાયકલ પ્રવેશ બંધ ગોડાカー એઝ અ સ્ટોપ રાઉન્ડ અબાઉટ એટલે આગળ સર્કલ છે અથવા ગોળ રસ્તો છે તેવું કહેવા માંગે છે આગળ રાસ્તો આગળ સાંકડો રસ્તો છે નેરો રોડ અહેડ આગળનો જે રસ્તો છે આગે देखते રાસ્તા आगे आठ नीचे दिए गए प्रत्येक विषय पर पांच पांच वाक्य लिखिए देखो आप विद्यार्थी यहाँ पर ये भी कर सकते हैं जो ये जो है ये ना तो पांच वाक्य एक वाक्य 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 सको आने लिखीग्राफे पेरेग्राफ रीते लखी तो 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 लखीश मेरा नाम नित्यम है मैं केंद्रीय विद्यालय राजकोट में पढ़ता हूँ मेरे पिताजी का नाम महेश भाई है मेरे पिताजी अध्यापक है मेरी माताजी गृहिणी है अर्थात घर का सारा काम करते है मेरा एक छोटा भाई भी है वह दूसरी कक्षा में पढ़ता है हम राजकोट में रहते हैं इस तरह से जरूरी नहीं है कि आप लोग यही लिखे लेकिन आप इस तरह से कुछ भी अपने बारे में लिख सकते हैं अपने परिवार के बारे में लिख सकते हैं सब्जी मंडी अब हम सब्जी मंडी के बारे में कुछ लिखते हैं चलिए देखते हैं सब्जी मंडी में सब्जियां बिकती हैं सब्जी मंडी में सब्जियों की कई दुकानें होती है कोई ठेले में भी सब्जियां बेचता है ठेले अर्थात रेकड़ी जो है ना इतने ठेले ठेला के वही है ठेले में भी सब्जियां बेचता है कोई जमीन पर बिछोना बिछाकर उस पर भी सब्जियां रखकर सब्जियां बेचता है घना लोग शू जमीन पर बिछोना एट पाथरवा पाथरी ने पर शाक भाजी राखी वेचता हो सब्जी मंडी में आलू गाजर मूली जैसी જમીન કે અંદર હોને વાલી સબ્જીયા બિક્તી હૈ હવે સબ્જી મંડી મે કેવા કેવા પ્રકાર ના શાક વેચાતે છે તો આલુ, ગાજર, મૂળા કે જે જમીન ની અંદર થાય છે એવું શાકભાજી વેચાએ છે પછી કદુ, તુરઈ, કકડી આદી બેલો પર આદી બેલો પર હોને વાલી સબ્જીયા ભી બિક્તી હૈ અર્તત કદુ, તુર તુરિયા, કાકડી આ બધી વસ્તુ જે છે તે થાય છે અને તેવી પણ શાકભાજી ત્યાં વેચાતી હોય છે ભીંડી ટમાટર બેંગન આદિ પાર લગને ભી સબ્જી હૈ અર્થાત જે ઝાડ ઉપર ઉગે છે ઝાડ તો ના કહી શકીએ આપણે કહી શકીએ કે પૌધા અર્થાત જો નાના છોડ પર ઉગવા વાળી સબ્જી ભીંડો છે ટમેટું છે અને રીંગણ છે આ વસ્તુઓ પણ તમને ત્યાં મળે सब्जी मंडी में कोलाहल ज्यादा होता है कोलाहल अर्थात क्या बोलता हुए कि भाई आटला ना बटे बटेटा ले लियो आटला ना रींगण ले तो कोलाहल मतलब खूबज मेरी प्रिय सब्जी देखो इसमें आप आपके हिसाब से अपनी प्रिय सब्जी के बारे में लिख सकते हो जो मुझे जो सबसे प्रिय सब्जी है वो है करेला तो हम उसके बारे में लिखेंगे मेरी प्रिय सब्जी करेला है वह स्वाद में कड़वा होता है वह गोल या लंबा होता

જીમારીયા દૂર કરતા કૃમિ થઈ ગયું હોય છે મતલબ જે પણ તમે ખોરાક ખાવ તે કૃમિ અંદર બેસીને પોતે ખાઈ જાય છે મતલબ એનું પોષણ આપણને મળતું નથી તો આ કૃમિ જેને પણ થયા હોય છે તેના માટે કારેલા ખૂબ સારા ગણાય છે પેટ મે કૃમિ से नष्ट होते हैं मधुमेह जैसी बीमारी में करेला अक्सर माना जाता है मधुमेह अर्थात डायबिटीस जैसे डायबिटीज जो बीमारी माटे अक्सर इलाज तेनो उपयोग करवो जो अब देखते हैं नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्दों पर बल देकर बोलिए चलो अब यहाँ जो रेखांकित शब्द है उस पर हमें वजन देकर बोलना है चलो पहला मैं बोलता हूं मैं सब्जियों का सरताज हूँ अर्थात आर्थ शू सिर्फ मैं मतलब जे पोते सब्जी बात करे छे ये पोते बीजी कोई सब्जी सरताज नथी मैं सब्जियों का सरताज हूँ अर्थात सब्जियों का सरताज हूँ फलों का सरताज नहीं हूँ मैं सब्जियों का सरताज हूँ अर्थात सरताज हूं जरा भी कम नहीं मतलब सर पे जो ताज रखा जाता है उस जैसा हूं उससे बिल्कुल भी कम नहीं हूं तो आपने जो, जो तुम्हें रेखांकित शब्द जो सो जोशोना पर वजन देने जो बोलवा आवे बल देकर बोलने में आएगा तो क्या होगा हम एक चीज जरूर देख सकते हैं कि उसका जो है उस शब्द का महत्व बढ़ जाता है या कम हो जाता है अब देखते हैं आगे दूसरा मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है अब यहां पर हमने मोर के ऊपर वजन दिया तो मोर ही और कोई पक्षी नहीं है हम मोर की ही बात कर रहे हैं मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है अब देखो हमारा मतलब वो हमारा ही है और देश का नहीं और देश का भी हो सकता है लेकिन हमें उनका पता नहीं है लेकिन मोर जो है वो हमारा ही राष्ट्रीय पक्षी है औरों का राष्ट्रीय पक्षी नहीं है मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है अब देखो राष्ट्रीय के ऊपर हमने जब वजन दिया तो राष्ट्रीय है अर्थात राष्ट्रीय देखो यहाँ पर एक जो है मात्रा गलत हो गई है तो हम राष्ट्र की मात्रा सही मात्रा लिख देंगे राष्ट्र की मात्रा क्या होती है ऐसे लिखा जाएगा ये इस तरह से हम लिखेंगे ये हो गया इसको यहां से बंद कर देंगे राष्ट्रीय राष्ट्रीय अर्थात शू कि भाई राष्ट्र कक्षा है प्रांत एट कोई प्रांत नु के कोई राज्य नु पक्ष की बात नहीं राष्ट्रीय पक्षी छे अब हम आगे देखते हैं मैं कल रामपुर गया था अब कौन गया था मैं ही गया था कोई और नहीं गया था तो हमने कहा कि हाँ भाई आप ही गए थे तो हमने मे के नीचे वजन जो है ज्यादा दिया है मैं कल रामपुर गया था अर्थात कल ही गया था परसों या नरसों गया था नहीं मैं कल रामपुर गया था हमें कि हूँ रामपुर गए लो बीजी जगह कि बीजा कोई काम गए नहीं આવી રીતે જે છે તે આપણે આને લખવાનું થાય છે વિદ્યાર્થી મિત્રો તમને પુનરાવર્તન ત્રણ માં ખૂબ જ મજા આવી હશે જો તમને આ વિડીયો પસંદ આવ્યો હોય તો જરૂરથી લાઈક કરજો અને તમારા અન્ય વિદ્યાર્થી મિત્રો સાથે પણ આ ને જરૂરથી શેર કરજો ધન્યવાદ